हेलो किड्स, टाइनी ट्यूटर्स में आपका स्वागत है। आज हम सीखने वाले हैं 20 कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स के नाम। ऐसी बड़ी बड़ी और ताकतवर मशीनें जो सड़क, इमारत और पुल बनाने में हमारी मदद करती हैं। ये मशीनें बहुत मजबूत होती हैं और कम समय में बहुत भारी काम कर सकती हैं। तो चलो बच्चों, मजेदार तरीके से शुरू करते हैं। सबसे पहले है बच्चों एक्सकवेटर। इसे हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। यह जमीन खोदने, मिट्टी निकालने और बड़े बड़े पत्थर हटाने के काम आती है। इसका एक विशाल हाथ होता है जो बाल्टी की तरह चीजों को उठाता है। मजेदार बात यह है कि एक्सकवेटर एक ही जगह खड़े खड़े पूरा गोल घूम सकता है। अब आता है बुलडोजर। ये मिट्टी और पत्थरों को धक्का देकर जमीन को समतल करता है। इसके सामने एक बड़ा सा ब्लेड होता है। बुलडोजर इतना ताकतवर होता है कि ये छोटी छोटी पहाड़ियों को भी ढेर कर सकता है। ये है क्रेन, जिसे हिंदी में क्रेन कहते हैं। ये भारी सामान को ऊंचाई पर उठाने के काम आती है। क्रेन्स बहुत ऊंची इमारतों के ऊपर तक भारी चीजें पहुंचा सकती हैं। मजेदार बात यह है कि टावर क्रेन हवा में मजबूती से खड़ी रहती है, भले ही बहुत ऊंची हो। अब देखते हैं डंप ट्रक। ये मिट्टी, पत्थर या रेत जैसी चीजों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है। इसके पीछे का डिब्बा ऊपर उठकर सारा सामान एक साथ गिरा देता है। डंप ट्रक का डिब्बा एक बड़े हाथी जितना भारी सामान उठा सकता है। यह है सीमेंट मिक्सर ट्रक। इसके पीछे एक गोल गोल घूमने वाला ड्रम होता है। ये लगातार घूमता रहता है ताकि सीमेंट सूख ना जाए। मजेदार बात यह है कि इससे निकलने वाला सीमेंट बहुत चिकना और मजबूत कंक्रीट बनाने में मदद करता है। अब है रोड रोलर। ये सड़क को समतल और चिकना बनाता है। इसके आगे एक बड़ा लोहे का सिलेंडर होता है जो मिट्टी और डामर को दबा देता है। रोड रोलर का वजन कभी कभी 15 टन तक होता है, यानी 10 कारों से भी ज्यादा भारी। यह है लोडर। ये अपनी बड़ी बाल्टी से मिट्टी, रेत या पत्थर उठाकर ट्रक में भरता है। लोडर की बाल्टी एक बार में बहुत सारा सामान उठा सकती है। मजेदार बात यह है कि लोडर की बाल्टी गाड़ी से भी बड़ी हो सकती है। अब आता है बैकहो लोडर। इसके आगे एक बड़ी बाल्टी और पीछे खुदाई करने वाला हाथ होता है, इसलिए इसे आगे पीछे से खोदने वाली मशीन कहते हैं। बैकहो लोडर एक ही मशीन में दो काम कर सकता है, खोद भी सकता है और भर भी सकता है। यह है फोर्कलिफ्ट। ये गोदामों और निर्माण स्थल पर सामान उठाने और रखने के काम आती है। इसके आगे 2 कांटे होते हैं जो चीजों को ऊपर उठाते हैं। मजेदार बात यह है कि फोर्कलिफ्ट अपने आकार से कहीं ज्यादा भारी सामान उठा सकती है। अब मिलते हैं स्किड स्टीयर लोडर से। ये छोटी भरने वाली मशीन कम जगह में भी काम कर सकती है। ये इतनी फुर्तीली होती है कि जगह जगह आसानी से घूम सकती है। स्किड स्टीयर बर्फ हटाने, मिट्टी भरने और सड़क साफ करने समेत 100 से ज्यादा काम कर सकती है। यह है ग्रेडर। ये सड़क की सतह को बिल्कुल बराबर और सीधी करने के काम आती है। इसके बीच में एक लंबी ब्लेड होती है। मजेदार बात यह है कि ग्रेडर का ब्लेड ऐसे झुक और घूम सकता है जैसे कोई रोबोटिक हाथ। अब देखते हैं टावर क्रेन। ये बहुत ऊंची इमारतों में काम आती है और सामान को ऊपर तक पहुंचाती है। टावर क्रेन अपनी ऊंचाई से कई 100 फीट नीचे तक वजन उठाकर रख सकती है। ये है पेवर। ये डामर या कंक्रीट से सड़क बिछाने का काम करती है। मजेदार बात यह है कि पेवर एक बार में लंबी सड़क को बिल्कुल सीधी लाइन में बना देती है। अब मिलता है कंक्रीट पंप ट्रक। ये सीमेंट को उन जगहों तक पहुंचाता है जहां हाथ से डालना मुश्किल होता है। इसकी लंबी लंबी पाइपें दूर दूर तक सीमेंट पहुंचा सकती है। इसकी पाइपें कभी कभी 100 फीट से भी लंबी होती है। ये है ट्रेंचर। ये जमीन में लंबी और पतली खाई बनाती है। नाली, पाइप, तार और केबल डालने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। मजेदार बात यह है कि ट्रेंचर जमीन को ऐसे काटती है जैसे चाकू केक काटता है। अब है कंपैक्टर। ये मिट्टी और पत्थर को दबाकर उसे मजबूत बनाता है ताकि उस पर सड़क या इमारत बनाई जा सके। कंपैक्टर जमीन के अंदर तक दबाव पहुंचा सकता है। ये है पाइल ड्राइवर। ये जमीन में बड़े बड़े खंभे गाड़ता है जो इमारत को मजबूत नींव देने में मदद करते हैं। मजेदार बात,
इसका हथौड़ा इतना बड़ा होता है कि एक वाल से खंभा कई फीट नीचे चला जाता है। अब आता है स्क्रैपर। ये जमीन की ऊपरी परत को काटकर दूसरी जगह ले जाता है। इसे बड़ी बड़ी जगहों पर जमीन समतल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। स्क्रैपर की कटिंग ब्लेड चाकू की तरह तेज होती है। ये है ड्रिलिंग मशीन। ये जमीन में गहरे छेद बनाती है, जैसे बोरवेल, खंभों की नींव या पाइपलाइन के लिए। मजेदार बात यह है कि ये मशीन गोल गोल घूमकर बहुत तेजी से जमीन काट सकती है। और आखिर में है कंक्रीट मिक्सर। ये छोटी मशीन सीमेंट, रेत और पानी मिलाकर कंक्रीट तैयार करती है। ये साइट पर तुरंत कंक्रीट बनाने में मदद करती है। कंक्रीट मिक्सर कुछ ही मिनटों में पूरी बाल्टी जितना मजबूत कंक्रीट बना सकती है। तो बच्चों, आज हमने सीखा 20 कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स के नाम और उनके मजेदार काम। हम फिर मिलेंगे एक नए मजेदार और सीखने वाले वीडियो में। बाय किड्स।